सब है जो साथ ले जा। सब रे साथ ले जा, कबीर भांग मछली सुरा, कबीर भांग मछली सुरा, जो जो प्राणी कबीर भाग बाछली कबीर
मछली सुरापान जो जो प्राणी खाए जो जो प्राणी खाए तीर्थ व्रत नेम किए तीर्थ व्रत नेम किए ते सब रसातल जा अवगुण छोड़ जिन्नी कमी ना है गुण अवगुण छोड़ गुण को धाओ ऐसा कम ऐसा कम मूल ना कीचे अवगुण छोड़ गुना को धाओ कर अवगुण पछताही जियो जिन्नी कमी नाए गुण ते कमड़े विसार मत शर्मिंदा थी वही जिन्नी कमी नाए गुण मत शर्मिंदा थी वही साई दे दरबार साई दे दरबार सोचना पड़ेगा बाबा कबीर जी का अज वाला श्लोक श्रोत्यां दी बड़ी गहराई मंगता है बड़ी परेशानी खड़ी कीती हुई है दो श्लोक ऐसे बाबा कबीर जी दे श्लोकों विच हैं जिन्हां नूं डीपली बुझिया विचारिया नहीं जा रहा चर्चा का विषय बनाया जा रहा है ते अपनी अपनी विचारधारा मुताबक उस टालिया भी जा रहा है एक श्लोक ते एक श्लोक होर है उनके बारे भी ऐसा ही ख्याल है कि कबीर प्रीत एक स्यों की है एक रब नाल प्रीत कर इं सीधे अर्थ कर कीते जांदे कबीर प्रीत एक स्यों किए आन दुबदा जाए अगले पासे लफज ने जे एक नाल प्रीत करें तां भावें लंबे केस कर भावें करर मुंडाए भावें लंबे वाल संभाल के रख फिर इस अर्थां नूं अपने अनुकूल करन लई असी उन्हूं लंबे वाल नूं जटावां विच बदल दिता आखिया जटावां बना क्योंकि जटावां परवान नहीं लफज बड़े सिद्धे सन भावें लंबे केस कर भावें करर मुंडाए
ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡਾਣ ਵਾਲੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਚਰਚਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਆਖਿਆ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਇਸ ਸਲੋਕ ਦੇ ਸੰਬੰਧੀ ਕੁਛ ਵਿਚਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਸਰੋਤੇ ਵੀ ਬੜੀ ਵਿਸ਼ਾਲਤਾ ਨਾਲ ਜੇ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਿ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਮਤ ਦੇ ਅਨੁਕੂਲ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ, ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸੋਧਣ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਲ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਉਵੇਂ ਲਿਖਿਆ, ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਨੇ। ਆ ਸਿੱਧ ਗੋਸ਼ਟ ਵੀ ਕੀ ਹੈ, ਜੇ ਸਿੱਧਾਂ ਦੇ ਇੰਨ ਬਿੰਨ ਵਿਚਾਰ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਗੋਸ਼ਟੀ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਗੋਸ਼ਟੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਦੁਬਦਾ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਕਹੀਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਲੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੇ ਸਿੱਧਾਂ ਨਾਲ ਗੋਸ਼ਟੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਗੱਲਾਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੋਧਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਔਰ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲ ਇੱਕ ਆਖੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਬੇ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵੇਖ ਕੇ ਜੇ ਉਦਾਸੀ ਧਾਰਨ ਕੀਤੀ, ਭਾਵ ਘਰ ਬਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਰਟਨ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਸੀ? ਉਸ ਪੌੜੀ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਦੇਖਿਆ, ਜਲਤੀ ਸਭ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਦਿਸ ਆਈ, ਬਾਜੋਂ ਗੁਰੂ ਗੁਬਾਰ ਹੈ ਘਰ ਦੀ ਸੁਣੀ ਲੁਕਾਈ, ਬਾਬੇ ਭੇਖ ਬਣਾਇਆ ਉਦਾਸੀ ਦੀ ਰੀਤ ਚਲਾਈ। ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਾਲ ਫੈਸਲਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੜ੍ਹਿਆ ਸੋਧਨ ਧਰਤ ਲੁਕਾਈ। ਸੋਧਨ ਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਕਲੀਅਰ ਕਰਨਾ, ਸੋਧਨਾ। ਹੁਣ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਅੰਦਰ ਵੀ ਕਈ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੋਧ ਕੀਚੇ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਨੂੰ ਸੋਧ ਕਰ ਲੈ, ਵਿਚਾਰ ਲੈ, ਵਿਚਾਰ ਕੇ। ਬਾਬਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਲ ਮਕਸਦ ਹੈ ਉਹ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਸੋਧਣਾ, ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬਦਲਦੇ, ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਕੋਈ ਮਾਰ ਦੇਵੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਸੋਧ ਦਿੱਤਾ, ਬਾਬਾ ਵੀ ਸੋਧਣ ਤੁਰਿਆ ਕਿ ਬਾਬੇ ਨੇ ਕਿ ਲੋਕ ਤੇ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ, ਡਾਂਗਾਂ ਚਲਾਈਆਂ। ਵਿਚਾਰ ਨਾਲ ਸੋਧਣਾ, ਉਹਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੀ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨਾ, ਭਰਿਆ ਆਹ ਤੈਨੂੰ ਮੁਗਾਲਤਾ ਹੈ, ਆਹ ਤੈਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਹੈ। ਔਰ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆਸਾ ਦੀ ਵਾਰ ਦੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਹਾਂ, ਜੈ ਜਾਨ ਸੁਬਰ ਮੰ ਕਰਮ ਪੜ੍ਹ ਪੁਸਤਕ ਸੰਧਿਆ ਬਾਦਨ ਸਿਲ ਪੂਜ ਸੁਬਗਲ ਸਮਾਦਨ। ਜਿਹੜੇ ਪੂਜਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪੱਥਰਾਂ ਨੂੰ ਠਾਕਰ ਭਗਵਾਨ ਸਮਝ ਕੇ, ਆਖਰ ਤਾਂ ਉਹ ਇਹ ਸਮਝ ਕੇ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਠਾਕਰ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨੋ ਟਾਈਮ ਗਾਇਤਰੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਧਰਮ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮਾਲਾ ਫੜ ਕੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਜਪਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਵੀ
धर्म है साडे च भी करदे ने पर गुरु कहिंदे ने नहीं पर पुस्तक संध्या बादंग शिल्पू जिस बगल समादंग मुख झूठ बिबुकण सारंग त्रैपाल तिहाल बिचारंग तीन वेले तीन लाइना वाली तीन पालां वाली गायत्री का पाठ करना त्रैपाल तीन लाइना बच गायत्री का पाठ है तिहाल तीन वक्त गल माला तिलक लिलाटन दो धोती बस्त्र कपाटन पर ये काम एवें कोई थोड़ा कर रहा है उसे तन समझ के ही कर रहा गुरु ने आख्या जे जाने ब्रह्मन कर्म ये सारे कर्म कोई ब्रह्मन कर्म अकाल पुरख दे रब दे ब्रह्म दे कर्म समझ के करी जाता है पर गुरु की कहता है सब फोकट निश्चो कर मन कहना ये फोकट है तू धर्म समझ के कर रहे हैं हुन सवाल तो ये है भी गुरु समझान तुरया है ते सोधन तुरया है ते सोधना विचार नाल है हर एक चीज दी असलियत समझाइए संसार अंदर धर्म हो रहा सी पर परम दे भुलेखे नाल हो रहा सी लोग परमी धर्म पूजा पूजा कर गुरु ने एवें नहीं आख दिता कि हिंदू मूले भूले कुटी जाई नारद कया से पूज कराई अंधे गूंगे अंध आधार पाथर ले पूजे मुगद गुवार आखिर पत्थरां दी पूजा करने वाले उन्हें अगे माला चढ़ाने वाले उन्होंने अगे भोग लगाने वाले तो धर्म ही समझते ने एडे एडे वे मंदिर ने अज भी हिंदुस्तान में उस धरती से जाओ तो इन्ने अमीर और इन्ने वे मंदिर ने कि देख के हैरान हो जाता है मनुख आखिर वो धर्म समझ के ही बनाए गए ने गुरु तो विचार नाल एक भुलेखा दूर करना चाहता है जिहड़ा भुलेखा सदियों तो पै चुका हो और जिन्नियां संप्रदावां ने अज भी वो सारियां संप्रदावां किसे ना किसे भुलेखे भरम किसे नूं जिन्हों वो मर्यादा आख रहे ने फलाने डेरे की मर्यादा है असी छड्ड नहीं सकते मैनू अजे तक याद है दास हालांकि उस डेरे नाल संप्रदा नाल नेड़ियों संबंध रखते सी ते जदों गुरबाणी की सोझी सतगुरु ने बख्शी मैं उन्होंने बड़े प्यार नाल बुलाया मेरे को आए उन्होंने पता सी भी इस घर नाल संबंध रखता है विचारां रखियां भी आ चीज़ जचदी नहीं जे तुसी नानक होसी भी सच तक पहली पौड़ी ले जांदे हो तो फिर अगे फिर एक आए अगे जप लफज भी कोई नहीं फिर इनका नाम जपजी साहब किवें आखोगे क्योंकि अगे तो जप लफज ही कोई नहीं खैर काफ़ी देर विचार होने तो बाद इस गल नू मन्ने कि गल सिंह साहब तुहाडी ठीक है पर साडी मजबूरी है साडी संपर्दा दी साडे घराने दी साडे डेरे दी साडे बाबा जी दी मर्यादा जिहड़ी असी बदल नहीं सकते इउं संसार अंदर दुखांत चल रहा सी सदियों तो चल रहा सी उस दुखांत विच फसिया होया मनुख कई भरमां नूं धर्म बना के करी जांदा सी हुण गुरु ने हर उस भरम नूं भुलेखे नूं दूर कीता है कबीर जी इतिहास के मुताबिक गुरु नानक तो लगभग 74-75 साल पहला हुए ने बाबा कबीर जी का जन्म गुरु नानक तो 70-75 साल पहला दा है वो पहला ही किसी संपर्दा नाल जुड़े हुए सन
ਉਹ ਸੰਪਰਦਾ ਸੀ ਵੈਸ਼ਨਵ ਸਾਧੂ ਦੀ, ਰਾਮਾਨੰਦ ਵੈਸ਼ਨਵ ਸਾਧੂ ਸਨ। ਜਿਹੜੀ ਸੰਪਰਦਾ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਉਹਦੇ ਤੱਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਧਰਮ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਲੈ ਲਓ, ਹੁਣ ਫਰੀਦ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਖਤ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਰਤੇ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਾਏ ਨਹੀਂ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅੱਜ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਮਨਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਮਹਾਨਤਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਕਰਕੇ। ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਛੁਪਾ ਦਿਆਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਕਰਾਂ। ਧੰਨ ਹਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੰਪਾਦਨਾ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਅਜੀਬ ਘਟਨਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਨਿਯਮ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਮਝਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹਦੇ ਵਿਚਾਰ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਛੁਪਾਉਣੇ ਨਹੀਂ। ਜਿੱਥੇ ਸਵਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਉੱਥੇ ਜਵਾਬ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਆ ਉੱਥੇ ਵੇਖੋ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਲਿਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਲ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਵਾਲ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਉਸੇ ਨਿਯਮ ਨੂੰ ਪਾਲਦਿਆਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੰਪਾਦਨਾ ਕਰਦਿਆਂ ਇੱਕ ਨਿਯਮ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਛੁਪਾਉਣੇ ਨਹੀਂ, ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਸੋਧਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਵਜੋਂ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਲਾਮ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦਾ, ਇਸਲਾਮ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਰਤੇ ਔਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਬੜੇ ਸਖਤ ਹੋ ਕੇ ਵਰਤੇ। ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਜੀ ਦੇ ਸਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖ ਲਓ। ਫਰੀਦਾ ਬੇਨਿਵਾਜਾ ਕੁੱਤਿਆ, ਸਪਸ਼ਟ ਜੇ ਤੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਪੰਜੇ ਵਕਤ ਮਸੀਤ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਹੈਂ ਕੂਕਰ ਵਾਲਾ ਜੀਵਨ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਬਾਕਾਇਦਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਫਰੀਦਾ ਬੇਨਿਵਾਜਾ ਕੁੱਤਿਆ ਇਹ ਨਾ ਭਲੀ ਰੀਤ, ਇਹ ਗੱਲ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ, ਮਸੀਤੇ ਪੰਜ ਵਕਤ ਨਾ ਜਾਣਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਕਭੀ ਚੱਲ ਨਾ ਆਇਓ ਪੰਜੇ ਵਕਤ ਮਸੀਤ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਉਵੇਂ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਵੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਆਖਿਆ ਭਰਿਆ ਇਹ ਵੀ ਪਛਾਣ ਲੈ ਨਮਾਜ਼ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਪਛਾਣ ਬਿਨ ਬੂਝੇ ਮਿੱਥਿਆ ਸਭ ਪਏ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੁੰਦਾ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਮੱਥੇ ਟੇਕੇ ਨੇ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਧਿਆ ਹੈ, ਬਿਨਾਂ ਬੂਝੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਆਪਾਂ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਮਿੱਥਿਆ ਤਣ ਧਨ ਕੁਟੰਬ ਸਬਾਇਆ, ਤਣ ਵੀ ਮਿੱਥਿਆ ਹੈ, ਧਨ ਵੀ ਮਿੱਥਿਆ ਹੈ, ਕੁਟੰਬ ਵੀ ਮਿੱਥਿਆ ਹੈ। ਤਣ ਵੀ ਚੇਰ ਤਿਆਗਦੇ ਹਾਂ, ਤਣ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਪਾਲ ਰਿਹਾ ਸੰਭਾਲ ਰਿਹਾ, ਤਨ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ, ਧਨ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦਿਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨਾ ਉਹ ਵੀ ਮਿੱਥਿਆ ਹੈ। ਕਿ ਕੁਟੰਬ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਪਰਿਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ।
मिथ्या तन धन कुटुंब अगे जाके तक कहता मिथ्या राज जोबन धन माल राज भी मिथ्या है। असी रोज पढ़ रहे हैं राज करेगा खालसा। बहुत सारिया गल्लां जड़ियां ने साडा दुखां ते है भी असी विचार विचार दे खेतर विच नहीं जा रहे दुखां ते कि मिथ्या राज जोबन की जवानी भी छड़ दियो। जवानी नहीं होनी चाहिए मनुख तो जवानी बनाई रखन लई अनेक दवाइयां खांदा है विटामिन खांदा ताकि मेरी जवानी बनी रहे। जोबन जेडे लफज इत्थे आए ने ना सुरापान लफज नशे दा है ते नशा सिर्फ शराब नहीं नशे तो कदम कदम ते बदल रहे ने। अज ते इन्ने भयानक नशे संसार अंदर आ गए ने जेडे कुछ मिनट कुछ पल ही नहीं जीवन ही खत्म कर देंदे ने बदल दें। गुरु ने इथों तक लफज वर्त दिते ने एक थां ते कहन लगे जोबन तन प्रभता के मद में महरन होया है। जोबन भी एक नशा है धन भी एक नशा है। जोबन नहीं होना चाहिए गुरु ने आख्या नशा है पर एक फैसला कर दिता। वही फैसला बाबा कबीर जी दे इस श्लोक विच असी समझना है। वो फैसला है कीता कहन लगे जित पीते मत दूर होए बरल परवे विच आए अपना पराया ना पछाने। नशे दा अर्थ है मत नू डल करना बेसमझ पछाण जान पछाण विचार सब खत्म कर नशे ही जो मनुख हो जाए उदों भरा नू भी कतल कर दिंदा है सोचदा ही नहीं। मत मारी जांदी है ते गुरु कहिंदे ने मत दी तां लोड़ है मत नहीं सुमत बनना है मत नहीं कुमत बनना है। जिंदे कोल मत नहीं उंदे कोल कुछ नहीं। मत तां मिलदी गुरु कोलों है ना कांसी मत उपजे ना कांसी मत जाए सतगुरु मिलिया मत उपजे। इसलिए गुरु कहिंदे ने नशे दा मतलब है मत नू मारना उत्थे जाके सोच खत्म हो जांदी। कोई भी नशा जिथे मत मर जाए वो भावे अज वाल दे बदलवे रूप हो भावे पुराने रूप हो छड़ दे। जित पीते मत दूर होए गुरु अन्वय करके स्पष्ट कर रहे ने स्पष्ट कर रहे ने। और अजीब गल यह है नहीं तो अजीब देखना यह है भी अबल अगले पासे कबीर जी का जिहड़ा लफज है तीर्थ बरत नेम किए ते सबे रसा ये तीनों चीज़ा गुरमत विच तां प्रवाणी नहीं इहनू बचाउणा क्यों है कि तीर्थ बरत अरदान कर मन में हुणे पढ़े रह जा सकदा नानक निफल जात ज्यों कुंच रिश्ना तीर्थ भरत नेम व्रत पूजा पार ब्रह्म बिन जान ना दूजा। चीजा परवान नहीं तीर्थ करे व्रत फुन रखे न मनुआ बस जंको गुरु नूं तां चीजा परवान ही नहीं। इन्हां दी संभाल इन्हां नूं किस लई बचाना है ते इत्थे बाबा कबीर क्योंकि बाबा कबीर वैष्णव साधु ने
जिन्ना चिर असीं गहराई विच नहीं जावांगे। कारण एक सवाल रखा गया है बाबा कबीर वालों, गुरु वालों उसनू सोधिया गया है। बाबा कबीर वैष्णव साधु है, वह उस वैष्णव साधु दे जिहड़ी मर्यादा है उस दे मुताबक बड़े स्पष्ट लफज कह रहा है, भांग मछली सुरा पान जो जो प्राणी खाए ते तीर्थ बर्त नेम किए ते सबे रसा तल जाए। तीर्थ बर्त नेम तो गुरु नूं परवाह नहीं, साढ़े धर्म अनुसार है ही नहीं, सारा श्री गुरु ग्रंथ साहिब पढ़ लो। उसनों उसे तरह रख दिता है ते नाल ये गल समझा दिती है कि पढ़िया जेड़े भी चीज नाल मत खत्म होवे वो नशा है। जोबन विच भी मनुख दी विचार खत्म हो जाती है, हंकार आ जाता है। सतगुरु ने बाणी विच आख्या दूजे पैरे रहन के बन जा रहा मित्र, भर जवानी लहरी दे भला बुरा भला ना पछाने ही बन जाने मित्रा, वो भला बुरा भी नहीं पछाण सकता भी इंदे विच मेरा सुख है तो मार दो कतल कर दो। आपने पंजाब की धरती से एक एक सियाड़ पिछे कतल होंदे ने, अज भी होंदे ने, पर एक ख्याल करो मैं पिछले दिन एक लफज कह सन कि पहले हो जे जवानी दे हाथ नशा आ जाएगा दो नशे इकट्ठे हो जाएंगे। जवानी भी एक नशा है, गुरु ने बाणी विच आख्या जोबन धन प्रभता तीनों चीजां नशे ने, कि मद मैं मद दा अर्थ नशा है, तीनों चीजां नशा ने। कि प्रभता नशा नहीं तो जे प्रभता है तो सोचो प्रभता कितों पैदा होंदी है, किसी चंगे काम तो, किसी की प्रभुता वधदी है तो किसी चंगे कर्म तो वधदी है, कि इहदा मतलब चंगे काम छड़ दे कि मेरी प्रभुता ना हो जाए। गुरु आख रहे ने सच्चे मार्ग चलदे हां उस्तत करे जहान, दुनिया के लोग प्रभुता करते हैं पर सच्चे मार्ग चलते हैं चंगे काम के अधीन ही करते हैं। जे प्रभुता की लोड़ नहीं तो इहदा मतलब ये नहीं कि चंगे कर्म छड़ दे। देखना है कि प्रभता विच आ के मनुख किते सोचना ना छड़ देवे, वो हंकार विच ना आ जाए कि जो कुछ मैं वो मैं इन्नी दुनिया मेरी प्रभता कर दी है। गुरु ने स्पष्ट कर दिता जोबन धन प्रभता के माध्यम एन सरहे दीवाना, ये भी एक नशा है। फिर केड़ा केड़ा जिन्नियां दवाइयां ने सब नशा है, टैलीनल लेंदे हो तुसी उन्दे च भी नशा है। पर गुरु स्पष्ट करता कहिंदे मैं लॉजिक रोटी विच भी नशा है, दुध विच भी नशा है, रोटी खाओ उस तों बाद नींद आउण लग पैंदी है। गुरु लॉजिकता दुनिया अंदर फैलाना चाहता है कि भलिया असल नशा ओ है जिंदे नाल मत मारी जाए, जड़ा तेरी सोच खत्म कर देवे, जड़ा तेरी विचार खत्म कर देवे। तू जो काम करें उत्थे विचार ही ना सके, चंगा मंदा सब गुरु ने क्यों कह दिता, सर अप सर की सार ना जाने फिर कीच बड़ा ही जियो, चंगे मंदे दी सारी नहीं जानदा मुड़ मुड़ के किचड़ विच चिकड़ विच ही पैर पिया रखदा है, उधरों कोई रोके रुकदा नहीं क्योंकि मत कम करनी छड़ गई। तो गुरु कहिंदे ने नहीं उत्तम मत मेरे हृदय तू आओ, भलिया गुर की मत तू ले ए आने, मत नू सोधना है मत नू मारना नहीं। जिवें असीं सोधन दे लफ्ज़ नू अज मारना बना लिया ना, नहीं गुरु दा भाव है कि मत नू सोधना है मत नू मारना नहीं। जिस नशे जिस कारण करके मत मारी जाए उन्हूं छड़ दे, नशे दा कम है मत मारना। गुरु कहिंदे नहीं मैं तैनूं चाहना तू मत मरे ना मत नू सोधिया जाए।
उत्तम मत मेरे हृदय तू आओ ते आवां गावां गुण गोविंदा अत प्रीतम मोहि लागे नाओ। बस इस गल नूं समझन नाल साडा ये विशा जिंदा विरोधी जिहड़ा है गुरु तो बेमुख जिहड़ा है वह नजायज़ फायदा उठा रहा है। वह ये तो पढ़ता ही नहीं कि साबत सूरत दस्तार सिरा वो ये कहता है लै भावें लांबे केस कर भावें घरण मुंडा है। इसलिए जिहड़ा भी शब्द श्री गुरु ग्रंथ साहब विच गुरु अर्जन पातशाह जी ने प्रवान किया है किसी भी भगत का उनका कुछ कारण है। कई अनेक थावां ते भावें सिद्धां दे भावें भगतां दे जिहड़े अपने पहले बने हुए विचार सन वह भी सामने रख के गुरु ने अपने गुरमत विचारां नाल उसकी सोध की है। जदों असीं इस गल नूं समझ लवांगे बुझ लवांगे तो साडे सामने वह मिथ्या भी जिहड़ी उह मिथ्या नहीं रहेगी। गुरु ने क्यों लफ्ज़ कह दिते अखीर ते लफ्ज़ क्यों कहे जी जे सारी चीज़ मिथ्या है मिथ्या तन तन को राज जोबन तन माल मिथ्या काम क्रोध बेकराल ते फिर अगे एक लफ्ज़ कह दिते मिथ्या पता ही बनी क्यों है बिन बूझे मिथ्या सब पाए। ये चीज़ा मिथ्या ता तेरे दिमाग में आईया क्योंकि तू इन्होंने बुझया नहीं। हुण एक पासे कहता मिथ्या तन धन कटा उत्थे तन दा नाम पहला कहता तन दे मिथ्या है ते दूजे पासे इस गल नूं समझा के कह दिता कि गुरसेवा ते भगत कमाई तब ये मानस दे पाई इस देही को सिमरे दे फिर मिथ्या किवें होई। इसलिए गुरमत गुरबाणी नूं जदों असीं गहराई नाल बुझांगे विचारांगे सानू कोई भुलेखे विच पा के इसका नजायज़ फायदा नहीं उठा सकेगा। बाबा कबीर जी का ये पहला वैष्णव साधु होने के नाते ये विचार है ते कहिंदे ने तीर्थ बरत नेम की है तीर्थ बरत नेम की है ते सबे रसातल जा सबे रसात ले जा सबे रसात ले जा। साडा सुभाग की है जिथों तक साडी पहुंच होवे असी जिस चीज नू अपने रूप विच अपनी मर्जी अनुसार ढाल सकी ढाल लें। हुण असीं देखिए तो साडे विच बड़ा वड्डा तबका जिन्हां नूं निहंग सिंह बड़े प्रमाणित गुरु खालसा आखदे ने वो अपना एक तख्त भी वक्खरा बनाया 96 करोड़ तख्त बनाया वो सारे भंग पीते ने उत्थे असीं नहीं बोलते। ईवन इत्थों तक कि साडे इस गल दी मुकाबलतन गुरु नूं बेअदबी करन विच गुरु दी बेअदबी करन वास्ते इहो जिहे ग्रंथ लिख दित्ते गए जिंदे विच गुरुआं नूं नशे नाल संबंधित कीता गया। उसे भंग दी दे संबंध विच गुरु नानक नूं आख्या भी सत मुठां भंग दियां लईआं ते सत पातशाहियां दा बाबर नूं राज दे दित्ता गुरु इन्ने प्रसन्न होए भंग गडरिए कोलों लै के। एक पासे बाबा कबीर जी दे सलोक नूं लैके असीं चर्चा दा विशा बना लिया। ये गल ना समझी भी एक किवें सोधिया जा रहा श्री गुरु ग्रंथ साहब विच अजीब गल है। असीं गुरु नूं भी एक पासे नशई साबित करन दी कोशिश की इहो जिहे ग्रंथ बना दित्ते उन्हां ग्रंथां नूं आप असीं संभाल के रख्या होया है। हुण प्रेम सुमार्ग एक ग्रंथ है मेरे कोल भी इत्थे पिया है दिखा सकना जिंदे विच मास केड़ी केड़ी मच्छी दा खाना है केड़े केड़े
ਪਰਿੰਦੇ ਦਾ ਖਾਣਾ ਬਕਾਇਦਾ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਲੰਡੀ ਵੱਡੀ ਲਿਸਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਤੇ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਇਸ ਲਈ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਇਸੇ ਲਈ ਗੁਰੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਗ੍ਰੰਥ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਵਿਚਾਰ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਅਨਿਆਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬੇਇਨਸਾਫੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਜਾਇਜ਼ ਨਜਾਇਜ਼ ਢੰਗ ਨਾਲ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਅਤੇ ਬੇਅਦਬ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਸਾਧਨ ਬਣਾਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚੋਂ ਜੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਅਣਸੁਖਾਵੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬਿਨ ਬੁੱਝੇ ਮਿੱਥਿਆ ਸਭ ਪਏ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਬੁੱਝ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਬੁੱਝਾਂਗੇ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਨੇੜੇ ਹੋਵਾਂਗੇ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਪਛਾਣਾਂਗੇ ਤਿਉਂ ਤਿਉਂ ਮੁਗਲ ਤੇ ਦੂਰ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਮੁਗਲ ਤੇ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਅਸਫਲ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਖਿਮਾਂਦਾ ਜਾ ਚੁੱਕਾਂ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ